बार बार खांसी, बंद नाक और जुकाम से परेशान है। दवा खाकर भी आराम नहीं मिल रहा। तो ये आयुर्वेदिक नुस्खा जरूर आजमाइए। 1 चम्मच शहद लीजिए, उसमें डालिए आधा चम्मच अदरक का रस और 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर। अच्छे से मिला लें। इसे दिन में 2 बार चाटें, सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले। खांसी में राहत मिलेगी, जुकाम खुलेगा और गले की खराश भी कम होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ऐसे ही देसी नुस्खों के लिए चैनल को फॉलो करें। छोटे बच्चों या गंभीर बीमारी में डॉक्टर से सलाह जरूर लें।